Monera, prokaryotes do not show multicellular body design. Some of them have cell walls and some do not. The mode of nutrition of organisms in this group can be autotrophic or heterotrophic. Iske sare examples mein aa gaye bacteria, blue green algae or cyanobacteria and mycoplasma. To jitne bhi monerals hain sabhi ke sabhi prokaryotes hain. Yani इनमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, मेम्ब्रेन बॉन्ड सेल ऑर्गेनेल्स नहीं है. इनका बॉडी डिजाइन बहुत ही सिंपल है, कुछ में सेल वॉल है और कुछ में सेल वॉल नहीं है. मोड ऑफ न्यूट्रिशन में कुछ ऑटोट्रॉफिक है और कुछ हेटरोट्रॉफिक है. तो बेसिकली हम तीन चीज को यहाँ डिफाइन करने की कोशिश कर रहे हैं कि सेल कैसा है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है और सेल का डिजाइन या डिफ्रेंसिएशन क्या है. Protista, they are unicellular eukaryotic organisms. तो ये सभी unicellular हैं and eukaryotes हैं. यानी इनमें well defined nuclear membrane है and membrane bound cell organelles हैं. Some of these organisms use appendages such as hair-like cilia or whip-like flagella for moving around. तो इनमें कुछ organisms ऐसे भी हैं जिनमें अलग से appendages हैं. Appendages मतलब अलग से कोई बॉडी पार्ट जुड़ा हुआ है जो कि उनको हेल्प करता है फॉर मूविंग अराउंड. फॉर एग्जांपल सीलिया या फिर वेब लाइक फ्लैजिला, ये सब सीलियास हो गए जो इनको मूव करने में हेल्प करती है. मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैन बी ऑटोट्रॉफिक भी हो सकते हैं या फिर हेटरोट्रॉफिक भी हो सकते हैं. एग्जाम्पल्स एल्गे आ गए, सभी तरीके के डाई आइटम्स आ गए एंड प्रोटोजोअन्स आ गए. फंगाई, they all are heterotrophic eukaryotic organisms. ये heterotrophs है, यानी ये अपना खुद से खाना prepare नहीं कर सकते. They use decaying organic material as food and are therefore called saprophytes. तो saprophytes junior classes में भी हम पढ़े हैं, ऐसे organisms which feed on dead remains of plants and animals, खासकर bacteria जो dead decaying organisms पे feed करके काम चलाते हैं. Most of them have the capacity to become multicellular organisms at certain stages in their lives. तो ज्यादातर कहीं ना कहीं multicellular organisms भी बन सकते हैं किसी ना किसी stage of their life में. और सबसे interesting part ये हो गया कि इनका जो cell wall है that is made up of tough complex sugar जिसको हम chitin बोलते हैं. So examples are mushroom and yeast. जितने भी fungus हो गए सभी के सभी इसमें आ जाएंगे. Some fungal species live in permanent, mutually dependent relationship with blue-green algae or cyanobacteria. Such relationships are called symbiotic. तो symbiotic relationship के बारे में हम लोग junior classes में भी पढ़े हैं, जहाँ पे दो organism अपने-अपने benefit के लिए, अपने-अपने फायदे के लिए एक दूसरे के साथ associate होके रहते हैं. एक organism हो सकता है दूसरे को shelter provide करता हो और उसके बदले में दूसरा उसको food provide करता हो. So this kind of symbiotic life forms हम leeches में देख सकते हैं. And leeches are used for making litmus paper. Plantae, they all are multicellular eukaryotes with cell wall. और इनके बारे में हम सब जानते हैं कि they all are autotrophs जिनमें chlorophyll होता है for the process of photosynthesis. सभी तरह के plants are included in this group. बड़ा plant हो, छोटा plant हो, जैसा भी plant हो, सब plant forms इसमें आएगा. Now we'll try to classify plants into different classifications. इसको समझना फिर बहुत जरूरी है, इसके चार्ट को लर्न करना होगा, तब आप आराम से क्लासिफिकेशन को मेमोराइज कर सकते हो. पहला लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन क्या चीज पे, दे डू नॉट हैव डिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी. डिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी का मतलब हो गया कि आप रूट, स्टेम, इन सबको अलग अलग डिफरेंशिएट नहीं कर पाओगे. तो ऐसे प्लांट्स को हम लोग बोलते हैं थैलोफाइट्स. Have differentiated plant body. इसका मतलब root, stem, leaves, ये सब आपको अलग अलग पता चलेगा. इसको further classify किया गया है without specialized vascular tissues. Vascular tissues are responsible for conduction of food and water या transport of food and water. Xylem and phloem tissues की हम बात कर रहे हैं. तो जिनमें vascular tissues नहीं होगा they all are bryophytes. जिनमें वैस्कुलर टिश्यूज है उनको फर्दर दो पार्ट्स में क्लासिफाई करते हैं. दे डू नॉट प्रोड्यूस सीड्स. तो इनमें जाइलम एंड फ्लोएम तो है मगर ये सीड्स प्रोड्यूस नहीं करते हैं, उन सभी को हम लोग टेरिडोफाइट्स बोलते हैं.
जो सीड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं उनको फर्दर दो पार्ट में क्लासिफाई किया गया है, बियर नेकेड सीड्स। नेकेड सीड्स मतलब ये किसी भी फ्रूट के अंदर इसका बीज नहीं है, यानी ये फ्रूट प्रोड्यूस नहीं कर रहा। तो ऐसे प्लांट्स आ जाएंगे, उनको कहेंगे हम लोग जिम्नोस्पर्म। बियर सीड्स इनसाइड फ्रूट, फ्रूट के अंदर में बीज है, उन सभी को बोलेंगे एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म को फिर फर्दर दो पार्ट में क्लासिफाई किया गया है, हैव सीड्स विद टू कॉटिलेडंस, दे आर नोन एज डाइकॉट्स, हैव सीड्स विद वन कॉटिलेडंस, आर नोन एज मोनोकॉट्स। नाउ व्हाट आर कॉटिलेडंस? कॉटिलेडंस एक तरह का सीड का कवरिंग हो गया, उनको हम कॉटिलेडंस बोलते हैं। अगर ऐसा दो लेयर या दो कवरिंग होगा तो उसको हम लोग डाइकॉट बोलेंगे, अगर एक सिंगल लेयर होगा तो उसको हम लोग मोनोकॉट्स बोलेंगे। नाउ प्लांटिक का क्लासिफिकेशन किस किस बेसिस पे किया गया है, ये चार्ट के फॉर्म में हम पहले ही पढ़िए या देख लिए। सो क्लासिफिकेशन डिपेंड्स अपॉन फर्स्ट लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन, वेदर द प्लांट हैज वेल डिफरेंशिएटेड डिस्टिंक्ट कॉम्पोनेंट्स। तो पहला लेवल में हम क्या देख रहे हैं कि प्लांट में डिफरेंशिएटेड या डिस्टिंक्ट कॉम्पोनेंट्स है या नहीं है, यानी रूट, स्टेम, लीव्स, ये सब अलग अलग डेवलप किया है या नहीं किया। द सेकेंड लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन, वेदर द डिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी हैज स्पेशल टिश्यू फॉर द ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर एंड अदर सब्सटेंसेस विद इट। तो इसमें स्पेशलाइज्ड टिश्यूज है कि नहीं, वैस्कुलर टिश्यूज है कि नहीं, जाइलम एंड फ्लोएम प्रेजेंट है कि नहीं फॉर कंडक्शन एंड ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड एंड वाटर। फर्दर क्लासिफिकेशन में हम ये देख रहे हैं कि वो सीड्स बियर कर सकते हैं या नहीं कर सकते, एंड फर्दर अगर सीड्स बियर कर रहे हैं तो वो फ्रूट्स के अंदर है या नेकेड है। सो थैलोफाइटा डू नॉट हैव वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी डिजाइन, इनका बॉडी डिजाइन बहुत ही सिंपल है, सभी एल्गे इस क्लासिफिकेशन में आ जाते हैं एंड ये ज्यादातर एक्वेटिक है, सब पानी में मिलते हैं। एग्जाम्पल से ये सब स्पाइरोगायरा, यूलियोथ्रेक्स। Bryophytas are called the amphibians of the plant kingdom. इसका मतलब इनके कुछ species पानी में भी मिलता है और कुछ species land में भी मिलते हैं। The plant body is commonly differentiated to form stem and leaf-like structures. तो इनका body part differentiated है और stem बनाता है और leaf-like structures को आप observe कर सकते हो। इनमें किसी भी तरह का specialized tissue नहीं है for conduction of water and other substances. इसके एग्जांपल्स हो गए मॉस, टेरेस्पोनेरिया एंड मर्केंटिया। टेरिडोफाइटा, प्लांट बॉडी इज डिफरेंशिएटेड इनटू रूट, स्टेम एंड लीव्स। यहाँ पे रूट, स्टेम, लीव्स सब अलग अलग तरीके से पता चल रहा है। इनमें स्पेशलाइज्ड टिश्यू भी है फॉर कंडक्शन ऑफ वाटर एंड सब्सटेंसेस, यानी जाइलम एंड फ्लोएम प्रेजेंट है। इसके एग्जाम्पल्स हो गए मर्सीलिया, फर्न्स एंड हॉर्सटेल्स। द थैलोफाइट्स, द ब्रायोफाइट्स एंड द टेरिडोफाइट्स हैव नेकेड एम्ब्रियोस that are called spores. तो इनमें किसी भी तरह का reproductive tissues या organs नहीं है, इनमें होता है spores which is responsible for their growth and reproduction process. The reproductive organs of plants in all these three groups are very inconspicuous and they are therefore called cryptogamy or those with hidden reproductive organs. इन तीनों classification में जो reproductive organs है वो आप अलग से डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हो, यानी कि वो हिडन है, आप उसको समझ नहीं सकते हो। तो इस तरह के ऑर्गेनिजम्स को या प्लांट्स को हम क्रिप्टोगैमी बोलते हैं। प्लांट्स विद वेल डिफरेंशिएटेड रिप्रोडक्टिव टिश्यूज दैट अल्टीमेटली मेक सीड्स आर कॉल्ड फेनेरोगैम्स। तो ऐसे प्लांट्स जिनमें अलग से रिप्रोडक्टिव टिश्यूज है जिसके वजह से सीड्स का फॉर्मेशन होता है, उनको हम फेनेरोगैम्स बोलते हैं, और इनको फर्दर क्लासीफाई किया गया है जिम्नोस्पर्म में एंड एंजियोस्पर्म में। सो जिम्नोस्पर्म का मतलब हो गया जिम्नो मींस नेकेड एंड स्पर्मा मींस सीड। तो ऐसे प्लांट्स जिनमें नेकेड सीड्स होगा उनको हम बोलेंगे जिम्नोस्पर्म, यानी बीज जो है वो किसी फल के अंदर नहीं है, वो बाहर में ही है। ऐसे प्लांट जनरली पेरिनियल होते हैं, यानी आप साल भर आप इनको देख सकते हो, ये हमेशा हरा भरा रहेंगे, और ये वुडी होते हैं, यानी इनके लकड़ी को हम इस्तेमाल करते हैं फर्नीचर्स वगैरह बनाने में। एग्जांपल्स आ गया पाइंस सच एज देवदार, ये सभी तरह के पेड़। एंजियोस्पर्म मींस, एंजियो मींस कवर्ड एंड स्पर्मा मींस सीड। ऐसे बीज जो कि फ्रूट के अंदर में इंक्लोज्ड हो उन सभी को हम लोग एंजियोस्पर्म बोलते हैं। द सीड्स डेवलप इनसाइड एन ऑर्गन व्हिच इज मॉडिफाइड टू बिकम अ फ्रूट। तो सीड जो होता है वो एक स्पेशल ऑर्गन के अंदर में डेवलप करता है और ये ऑर्गन
मैच्योर करके फ्रूट बना लेता है, और ये सभी फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं। प्लांट एम्ब्रियोज इन सीड्स हैव स्ट्रक्चर्स कॉल्ड कॉटिलेडंस। कॉटिलेडंस आर कॉल्ड सीड लीव्स बिकॉज इन मेनी इंस्टेंसेस दे इमर्ज एंड बिकम ग्रीन व्हेन द सीड्स जर्मिनेट। तो कॉटिलेडंस क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बताया, ये एक तरह का कवरिंग है, सीड का कवरिंग है, और इनको हम सीड लीव्स भी बोलते हैं, क्योंकि बहुत सारे केसेस में जब सीड जर्मिनेट करता है या ग्रो करता है रूट एंड शूट में, तब उसका बीज हरे रंग का हो जाता है, उसका कवरिंग ग्रीन कलर का हो जाता है। चना आपने देखा होगा। एंजियोस्पर्म्स आर फर्दर डिवाइडेड इनटू टू ग्रुप्स ऑन द नंबर ऑफ कॉटिलेडंस, मोनोकॉट या फिर डाइकॉट। अगर एक कॉटिलेडन का लेयर है तो दैट इज मोनोकॉट, अगर दो लेयर है तो डाइकॉट। नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट एनिमेलिया, यूकैरियोटिक, मल्टीसेल्यूलर एंड हेटरोट्रॉफिक। तो ये सभी यूकैरियोट्स हैं, मल्टीसेल्यूलर हैं सभी के सभी, और हेटरोट्रॉफ्स हैं, ये अपना खाना खुद से नहीं बना सकते। इनमें सेल वॉल भी प्रेजेंट नहीं होता है। ज्यादातर एनिमल्स जो है वो मोबाइल है, यानी वो मूव कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह, और इनको फर्दर क्लासिफाई किया गया है ऑन द एक्सटेंट ऑफ बॉडी डिजाइन डिफरेंशिएशन फॉर्म। इनके बॉडी डिजाइन या सेल स्ट्रक्चर में कितना डिफरेंशिएशन हुआ है और ये कैसे ग्रो करता है। पहला क्लासिफिकेशन, फिर यहां से आपको पॉइंट बाय पॉइंट ध्यान से अगर समझ के लर्न करेंगे तो आसान होगा, अदरवाइज इट विल बिकम वेरी कॉम्प्लेक्स। द वर्ड मीन्स एंजियोस्पर्म्स, सॉरी द वर्ड मीन्स ऑर्गेनिजम्स विद होल्स, पोरी फेरा, पोर्स है उसमें, छेद भरे हुए हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनमें बहुत छेद भरा हो, नॉन मोटाइल एनिमल्स अटैच टू सम सॉलिड सपोर्ट, ये ऑर्गेनिजम्स मूव नहीं कर सकते और ये किसी सॉलिड सपोर्ट के साथ जुड़े हुए होते हैं। देयर आर होल्स और पोर्स ऑल ओवर द बॉडी, दीज लीड टू अ कैनल सिस्टम दैट हेल्प्स इन सर्कुलेटिंग वाटर थ्रू आउट द बॉडी टू ब्रिंग इन फूड एंड ऑक्सीजन। तो इनके पूरे बॉडी में छोटे छोटे छेद होते हैं, पोर्स होते हैं, जिसके वजह से एक कैनल सिस्टम डेवलप हो गया है, जहां से पानी अंदर जाता है, बाहर निकलता है, और जब ये पानी अंदर बाहर निकलता है तो अपने साथ साथ ये फूड और ऑक्सीजन भी सप्लाई करता है ऑर्गेनिजम्स को। दे आर कवर्ड विद अ हार्ड आउटसाइड लेयर और स्केलेटन। इनका बॉडी बाहर से बहुत ही हार्ड लेयर से कवर्ड है, जिसको या फिर स्केलेटन से कवर्ड है। द बॉडी डिजाइन इन्वॉल्व्स वेरी मिनिमल डिफरेंशिएशन एंड डिविजन इनटू टिश्यूज। तो इनका बॉडी डिजाइन बहुत ही सिंपल है, इनके बॉडी डिजाइन में डिफरेंशिएशन नहीं हुआ है, या ये अलग अलग ऑर्गन्स में या बॉडी पार्ट्स में डेवलप नहीं हुआ है, यहाँ तक कि टिश्यूज में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंशिएशन नहीं हुआ है, जैसे कि स्पेशलाइज्ड टिश्यूज बन गया हो, कि कोई स्टमक का हो, कोई नर्वस टिश्यू हो, कोई मोटर टिश्यूज हो, स्केलेटन टिश्यूज हो, तो इस तरह का डिविजन भी नहीं हुआ है ठीक से। दे आर कॉमनली कॉल्ड स्पॉन्जेस एंड आर मेनली फाउंड इन मरीन हैबिटेट। तो सभी तरह के स्पॉन्जेस इस ग्रुप में आ गए और ये जनरली पानी में रहते हैं। सिलेंट्रेटा, दीज आर एनिमल्स लिविंग इन वाटर, ये पानी में मिलते हैं। दे शो मोर बॉडी डिजाइन डिफरेंशिएशन। तो इनका जो बॉडी डिजाइन है इसमें हम थोड़ा बहुत डिफरेंशिएशन देख सकते हैं। देयर इज अ कैविटी इन द बॉडी, इनके बॉडी में एक खाली जगह होता है, कैविटी होता है, तो यहां पे एक तरह का कैविटी है। द बॉडी इज मेड अप ऑफ टू लेयर्स ऑफ सेल, वन मेक्स अप सेल ऑन द आउटसाइड ऑफ द बॉडी एंड द अदर मेक्स द इनर लाइनिंग ऑफ द बॉडी। तो इनके बॉडी में दो लेयर है सेल का, एक लेयर बाहर से है और एक लेयर बॉडी के अंदर के लाइनिंग को बना रहा है। सम ऑफ दीज स्पीसीज लिव इन कॉलोनीज, जैसे कि कोरल्स, कोरल्स के बारे में हमने सुने हुए, समुद्र के किनारे में दीज आर फिशिंग प्लेसेस हो सकता है, यहाँ पे मछलियों का नर्सरी होता है, यहाँ पे मछलियां ग्रो करती है बहुत ज्यादा, कोरल्स यहाँ पे मिलते हैं। व्हाइल अदर्स हैव अ सॉलिटरी लाइक स्पैन हाइड्रा, कुछ ऑर्गेनिजम्स या कुछ सिलेंट्रेटा अकेले भी रहना पसंद करते हैं, जैसे कि हाइड्रा हो गए। इनमें एग्जाम्पल्स आ गए जेलीफिश, सी एनिमॉन, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हैं सिलेंट्रेटा के। प्लेटी हेलमेंथस, नाम से याद करने के लिए मैंने इसको बनाया है कि ये प्लेट के जैसे चपटे ऑर्गेनिजम्स है, इसलिए प्लेटी, प्लेट के जैसा चपटा हुआ ऑर्गेनिजम्स।
द बॉडी ऑफ एनिमल इज फार मोर कॉम्प्लेक्सली डिजाइन. अब धीरे धीरे बॉडी का डिजाइन कॉम्प्लेक्स होते चला जाएगा. बायलैटरली सिमेट्रिकल, इस मतलब को समझना है कि बायलैटरली सिमेट्रिकल मतलब जैसे हमारा बॉडी अगर हम इसे बीच से ऐसे काटे तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड एक जैसा दिखाई देगा. तो इन ऑर्गेनिजम्स को अगर हम बीच से काटते हैं तो ये लेफ्ट साइड और राइट साइड एकदम सिमिलर होगा, तो उनको हम लोग बोलते हैं बायलैटरली सिमेट्रिकल. देयर आर थ्री लेयर्स ऑफ सेल्स फ्रॉम विच डिफरेंशिएटेड टिश्यूज कैन बी मेड, विच इज वाई सच एनिमल्स आर कॉल्ड ट्रिप्लोब्लास्टिक. पॉलीफेरा में एक ही लेयर था, सिलेंट्रेटा में दो लेयर ऑफ सेल था, प्लैटीहेलमिंथस में अब थ्री लेयर्स ऑफ सेल हो गए. अब तीन लेयर ऑफ सेल होने की वजह से डिफरेंशिएटेड टिश्यूज भी हम बना सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं. और ऐसे एनिमल्स को हम ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं जिनमें थ्री लेयर्स ऑफ सेल. देयर इज दस सम डिग्री ऑफ टिश्यू फॉर्मेशन, इसलिए अब यहाँ पे स्पेशलाइज सेल्स का बनने का फॉर्मेशन हो जाएगा एंड दे विल क्लब टूगेदर टू फॉर्म टिश्यू. नो ट्रू इंटरनल बॉडी कैविटी और सिलोम. सिलोम मतलब हो गया बॉडी के अंदर कैविटी या खाली जगह, तो इनमें इंटरनल बॉडी कैविटी नहीं होता है. द बॉडी इज फ्लैटेंड डॉर्सो वेंट्रली, मीनिंग फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे तक ये चपटा है, इसलिए इनको डॉर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बोलते हैं. दैट इज वाई दीज एनिमल्स आर कॉल्ड फ्लैटवर्म्स. दे आर इधर फ्री लिविंग और पैरासिटिक. ये फ्रीली भी मिल सकते हैं या फिर पैरासिटिक भी हो सकते हैं, यानी वो दूसरे ऑर्गेनिज्म होस्ट ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर मिले, वहां से अपना फूड एंड न्यूट्रिशन डिराइव करते हो. सम एग्जांपल्स ऑफ फ्री लिविंग एनिमल्स आर प्लैनेरिया और पैरासिटिक का लीवर फ्लूक्स. नेमेटोडा बायलैटरली सिमेट्रिकल एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक. ये दोनों कॉन्सेप्ट हम लोग पहले ही समझ लिए हैं. बॉडी इज सिलेंड्रिकल, सिलेंडर शेप का इनका बॉडी है. देयर आर टिश्यूज बट नो रियल ऑर्गन्स. अब धीरे धीरे टिश्यू का फॉर्मेशन हो रहा है मगर ऑर्गन्स अभी तक डेवलप नहीं किया है. ऑल्दो अ सॉर्ट ऑफ बॉडी कैविटी और अ स्यूडो सिलोम इज प्रेजेंट. अब धीरे धीरे एक बॉडी कैविटी डेवलप हो रहा है या फिर स्यूडो, स्यूडो मतलब फॉल्स कैविटी का डेवलपमेंट शुरू हो गया है. These are very familiar as parasitic worms causing diseases, such as the worms causing elephantiasis, filarial worm. Elephantiasis में क्या होता है? पैर पूरा फूल जाता है और उसमें पूरा कीड़ा भरा रहता है. आप सड़क में गरीब लोगों को देख सकते हो, बहुत सारे लोग इस तरह के डिजीज से सफर करते हैं, खासकर झारखंड रीजन में. और the worms in the intestine, हमारे पेट के अंदर में जो कीड़ा होता है, round worms and pin worms, they all are examples of nematodes. Annelida, they are also bilaterally symmetrical and triploblastic. अब यहाँ पे true body cavity का भी development हो गया है. देखो धीरे धीरे सब कुछ develop हो रहा है. This allows true organs to be packaged in the body structure. There is thus extensive organ differentiation. तो यहाँ पे tissue formation होने के लिए मौका मिल गया है. अब धीरे धीरे organ बनने का भी scene create हो रहा है. अभी organ बनना शुरू नहीं हुआ है लेकिन ऑर्गन डिफरेंशिएशन का काम काफी चल रहा है यहाँ पर. दिस डिफरेंशिएशन ऑकर्स इन अ सेगमेंटल फैशन. ये जो डिफरेंशिएशन हो रहा है ऑर्गन्स को बनाने के लिए, ये सेगमेंट के फॉर्म में हो रहा है. बॉडी छोटे छोटे सेगमेंट्स में या पार्ट्स में कटे हुए या डिवाइडेड है, विद द सेगमेंट्स लाइंड अप वन आफ्टर द अदर फ्रॉम हेड टू टेल. दीज एनिमल्स आर फाउंड इन अ वैरायटी ऑफ हैबिटेट्स. फ्रेश वाटर में भी ये मिलेंगे, मेरिन वाटर में भी मिलता है, एज वेल एज लैंड में भी मिलता है. एग्जाम्पल हो गया अर्थवॉर्म, लीच, नेरिस. आर्थ्रोपोडा, ये सबसे बड़ा लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन हो गया. इसमें सभी बहुत ज्यादा ऑर्गेनिजम्स मिलते हैं, हर तरह के कीड़े मकोड़े सब आर्थ्रोपोड्स में आ जाएंगे. प्रोबेबली द लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स, बायलैटरली सिमेट्रिकल एंड सेगमेंटेड बॉडी भी है इनमें. देयर इज एन ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम. ये एक नया फीचर यहाँ पे आया जो आपको याद रखना है. ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब जैसे ह्यूमन बींग्स में ब्लड वेसल्स होते हैं जिसमें ब्लड फ्लो करता है, मगर इनमें किसी भी तरह का ब्लड वेसल्स नहीं है. इनका खून जो है ये पूरे बॉडी में ऐसे ही फैला हुआ है या मूव करता है. एंड सो द ब्लड डज नॉट फ्लो इन वेल डिफाइंड ब्लड वेसल्स. द सिलोमिक कैविटी इज ब्लड फिल्ड. तो इनका जो बॉडी कैविटी है इसमें पूरा का पूरा खून भरा हुआ है. आप कभी मच्छर को मारो या किसी भी कीड़े को मारो तो पच से पूरा खून बाहर निकल जाता है.
क्योंकि उनके बॉडी में खून या उनका ब्लड फिल्ड है। दे हैव जॉइंटेड लेग्स, ये अगेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आर्थ्रोपोडा मीन्स जॉइंटेड लेग्स। इनका जो लेग्स है या हाथ पैर या जो भी है, ये इनके मेन बॉडी से अलग से जुड़ा हुआ है। हमारा हाथ या जो पैर है, दैट इज द पार्ट ऑफ द बॉडी, मगर इनके केस में इनका हाथ और जो पैर है ये पार्ट ऑफ द बॉडी नहीं है, ये अलग से जुड़ा हुआ है। सो दे हैव जॉइंटेड लेग्स। एग्जाम्पल्स, प्रॉन्स, बटरफ्लाइज, हाउस फ्लाइज, स्पाइडर्स, स्कॉर्पियंस एंड क्रैब्स, ये सभी यहाँ पे। मोलस्क, दे आर बायलैटरली सिमेट्रिकल, कोई दिक्कत नहीं है। द सिलोमिक कैविटी इज रिड्यूस्ड, इनका जो बॉडी कैविटी है ये कम हो गया है, इनमें सेगमेंटेशन भी कम है, इनमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है, और यहाँ पे पहला ऑर्गन डेवलप हुआ, किडनी लाइक ऑर्गन फॉर एक्सक्रीशन यहाँ पे डेवलप हुआ है एक नया। सो पहला ऑर्गन मोलस्क में डेवलप हो रहा है। देयर इज अ फुट दैट इज यूज्ड फॉर मूविंग अराउंड, अलग से इनके पास पैर है जिसे ये एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स हो गया स्नेल्स एंड म्यूसल्स, ये मोलस्क का आप देख रहे हैं। Echinodermata, in Greek, echinos means hedgehog and derma means skin. तो echinodermata में इनके पास जो skin है, derma means skin, इनमें किसी तरह का protection लगा हुआ है, काटा लगा हुआ है to protect their body. They are spiny skin organisms. इनमें spines है, काटेदार इनका चमड़ा है for their protection. These are exclusively free living marine animals. They are triploblastic and have a coelomic cavity. They also have a peculiar water driven system tubes that they use for moving around. इनमें अब नया बात या अलग चीज क्या है, they have a water driven tube system. एक अलग तरह का पानी से चलने वाला एक सिस्टम है जिससे ये एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। They have hard calcium carbonate structures that they use as skeleton. इनके बाहर का कवरिंग जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ है जो कि इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इसके एग्जांपल्स आ गए स्टारफिश एंड सी अर्चन्स। प्रोटोकोडाटा, दे आर अगेन बायलैटरली सिमेट्रिकल, ट्रिप्लोब्लास्टिक एंड दे हैव अ सिलोम। दे शो अ न्यू फीचर ऑफ बॉडी डिजाइन, अ नोटोकॉर्ड, एटलीस्ट एट सम स्टेजेस ड्यूरिंग देयर लाइफ। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया, नोटोकॉर्ड। ये हमारे बैकबोन के जैसा है या स्पाइनल कॉर्ड के जैसा है, यहां पे स्पाइनल कॉर्ड का पहला डेवलपमेंट हुआ है। तो प्रोटोकोडाटा के किसी ना किसी लाइफ स्टेज में ये नोटोकॉर्ड का डेवलपमेंट होता है। नाउ व्हाट इज अ नोटोकॉर्ड, इट इज अ लॉन्ग रॉड लाइक सपोर्ट स्ट्रक्चर दैट रन्स अलोंग द बैक ऑफ द एनिमल सेपरेटिंग द नर्वस टिश्यू फ्रॉम द गट। तो नोटोकॉर्ड एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर हो गया जो कि पूरे इनके बॉडी के बैक साइड में रन करता है और वो नर्वस टिश्यू को गट, स्टमक वाले एरिया, इंटेस्टाइन वाले एरिया से अलग करता है। इट ऑल्सो प्रोवाइड्स अ प्लेस फॉर मसल्स टू अटैच फॉर ईज ऑफ मूवमेंट। तो ये मसल अटैचमेंट का भी पॉइंट प्रोवाइड करता है जिससे हम मसल्स को मूव कर सकते हैं और बॉडी को भी मूव कराने में हेल्प मिलता है। नाउ ऑल प्रोटोकोडाट्स आर मैरिन एनिमल्स, एग्जाम्पल आर बेलेंग्लोसस, हर्डिमेनिया एंड एम्फियोक्सस।